तो कैसे हो भाई लोग। आई होप आप सभी अच्छे होंगे भाई। एंकर की तरफ से एंकर साउंड कोर एस ए जीरो भाई, ये एक बहुत ही छोटा सा, बहुत ही नुन्नू मुन्नू सा भाई आपका ये पोर्टेबल स्पीकर है। इसकी खास बात यही है कि भाई ये बहुत पोर्टेबल है, और दूसरी बात इसको आप कहीं भी जेब में रख के कहीं भी कैरी कर सकते हो। बट एक चीज़ होती है भाई लाउडनेस, और एक चीज़ होती है साउंड। तो लाउडनेस तो आप इसके यहाँ से निकाल दो, बिकॉज यार 2.5 वॉट का स्पीकर है, ज़्यादा लाउड नहीं होगा। बट मेन बात होती है ऑडियो क्वालिटी की। सबसे पहले भाई मैं आपको एक बार ये स्पीकर खोल के दिखाता हूँ और मैं खुद देखता हूँ कि है कैसा। आज मेरा कटर मेरे पास है नहीं, तो मुझे इस कैची से काम चलाना पड़ेगा, बट आई होप इससे काम बन जाएगा हमारा। तो भाई ये स्पीकर मुझे पड़ा है अराउंड 800 या 900 रुपये का। भाई एक तो मुझे स्पीकर अच्छा इसलिए लगा यार, रीजन इज दैट कि एंकर से मैं आज तक कभी साउंड में ना डिसअपॉइंट नहीं हुआ। आई होप कि मैं इस बार भी नहीं होऊंगा। और एक था भाई मतलब कि कॉम्पैक्टिबिलिटी की, बहुत ही छोटा स्पीकर है यार, तो एक इसकी अपनी बात है। बाकी यार एक ऑडियो क्वालिटी होती है यार, एक हर चीज़ की अपनी। आपको इस प्राइस रेंज में अंडर 1000 बहुत सी ब्रांड्स मिल जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल जेब्रॉनिक्स है, आर्टिस है, एंड इवन बोट भी मिल जाता है डिस्काउंट में। ये आपको आई थिंक मेरा कैसे कि इसमें कुछ केबल्स होंगी आपकी। और भाई ये हमारा स्पीकर है, और ये हमारी अंदर एक मैनुअल गाइड। इसको करते हैं साइड में, मेन चीज़ देखते हैं। भाई ये बहुत छोटा स्पीकर है, ये बहुत ही छोटा स्पीकर है, ट्रस्ट मी। अब मुझे क्यों लग रहा है मेरा कहीं, बट ऐसी बात नहीं, मेरा कटेगा बिल्कुल नहीं जहाँ तक मुझे लग रहा है। भाई ये है ये स्पीकर, आप एक बार इसको अच्छे से देख लो। ये जो स्पीकर है भाई, ये अपसाइड फायरिंग स्पीकर है, मीन्स यहाँ से आपकी पूरी आवाज़ आएगी। स्पीकर इस तरीके से है, और भाई यहाँ पे आपका ये पावर बटन है, यहाँ ब्रांडिंग है साउंड को एस ए जीरो। ये स्पीकर का वेट भाई बहुत कुछ भी वेट नहीं है भाई स्पीकर का। और मेरे ख्याल से इसमें आपको एक मिलेगी चार्जिंग केबल, और साथ में एक मिलेगा आपको हुक, मीन्स इसको मतलब ट्रैवल वगैरह करने के लिए आराम से। तो आई वॉज राइट। यहाँ पे आपको भाई एक छोटा सा स्ट्रैप मिलता है, इसको यहाँ पे आप इसको माउंट करोगे और आराम से इसको आप कैरी करना। और ये इसकी भाई चार्जिंग केबल है, क्वालिटी इज डिसेंट। और भाई ये इसकी माइक्रो यूएसबी चार्जिंग। और जो आपको भाई इसकी बैटरी बैकअप मिलेगा ना, वो आपको मिलेगा 4 घंटे के आसपास। ब्लूटूथ वर्जन 4.2 है। पेयरिंग शुड बी गुड वन, पेयरिंग में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए, आराम से होगा। बट हाँ, ये एसबीसी कोडेक पे है, तो भाई ध्यान रखना कि इसमें लेटेंसी वगैरह आपको देखने को मिल सकती है वीडियो में एंड ऑडियो में ओवर द मूवीज, बट देखते हैं वो कितनी है। और ये इसका भाई बटन है, इसको पहले ऑन करते हैं एक बार। इनकी स्टैंडर्ड अपनी साउंड है, और एक बार मैं आपको इसका साउंड टेस्ट कराता हूँ। इसमें ये 3 चीज़ें ही आती हैं, एक ये और एक इसका ये स्ट्रैप। तो इट इज़ ऑल अबाउट इट। अब भाई स्पीकर आप देख लो कितना कॉम्पैक्ट स्पीकर है, ताकि आपको आइडिया लग जाए कि आपको ये लेना है या नहीं लेना। बट लेने का जो माध्यम होता है ना भाई, वो होता है एक ऑडियो क्वालिटी, और वो इसकी कैसे होने वाली है वो मैं आपको बताता हूँ। जस्ट आपको पहले मैं साउंड टेस्ट कराता हूँ, बिकॉज मैं ऑडियो की बात भाई बिना सुने कभी नहीं करता हूँ। तो मैं भी आपके साथ ही सुनूंगा कि इसकी साउंड है कैसी। सबसे पहले भाई इसको मेरे वीवो के फ़ोन से पेयर करते हैं। Q20 पेयर हो रखा है यहाँ पे, बिल्कुल ये आ गया भाई एस ए जीरो। इसको करते हैं पेयर एंड देखते हैं भाई इसकी साउंड कैसी है। मैं लाउडनेस तो बहुत ज़्यादा एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ भाई, बट एक अच्छी ऑडियो क्वालिटी मैं एक्सपेक्ट इसमें ज़रूर कर रहा हूँ। भाई ये जो ट्रैक्स है ना, ये मेरे काइन मास्टर में काफ़ी सारे ट्रैक्स हैं, तो आप फिलहाल इसी को सुन के थोड़ा सा आइडिया लो कि साउंड कैसी है। भाई ये वॉल्यूम इसकी भी इतनी है। इसमें पता है क्या है, इसमें मैंने वॉल्यूम जैसे फुल भी कर दी ना, अब ये बहुत कम वॉल्यूम पे है। अब जैसे वॉल्यूम बढ़ाऊंगा ना मैं, आप देखना वॉल्यूम बढ़ती है, बट एक लिमिट के बाद बहुत कम कम बढ़ती है।
आपको एक बार ना वोकल्स का आइडिया पे लगाता हूँ कि वोकल्स कैसे हैं इसके। लेट मी जस्ट प्ले अ सॉन्ग फर्स्ट। Oh, let me up with a bright smile on now. Me in the dark, so won't get lost now. To the moonlight, eyes you are वॉल्यूम फुल है गाइस। right now. You look into my eyes and felt what I'm feeling. And nothing that it feel like a sinner. Hey, I'm on cover now, waiting for you. But don't hurry, oh slowly. Oh yeah, don't worry, so I'm just look into my eyes. Together, so high. भाई आपको मैं एक गाना और सुना रहा हूँ, इसमें थोड़ा सा म्यूजिक भी है और वोकल्स भी हैं, ताकि आपको बोल के जो अक्षर है उनका भी आइडिया लग सके कितने वो क्रिस्पी हैं और क्लैरिटी कैसी है और टोन्स कैसी है, और बाकी जो पीछे का म्यूजिक है वो कितना रिच है, कहीं फेड तो नहीं है। आप थोड़ा सुन के आइडिया लगाओ, बाकी मैं खुद आपको बताऊंगा कि मुझे कैसा लगा। बट देखो यार, मैं बताता हूँ खुल के, मीन्स कि यार ढंग से सुनने के बाद। ऐसे में यार ऑन द स्पॉट जजमेंट देना पसंद नहीं करता, बट फिलहाल के लिए सुनते हैं एक बार। 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나. 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going crazy. I'm going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. Nope. भाई इसमें जो हल्की सी बेल की आवाज आ रही है ना, वो काफी क्लियर और बहुत क्लीन आ रही है, अगर आपको वहां नोटिस हो रही हो तो। भाई जो इसकी बेस है ना, इट इज नॉट दैट, मतलब बहुत ज्यादा अमाउंट नहीं है, बट भाई मेन बात है इसकी साइज यार। 2.5 वोल्ट का स्पीकर, इसका साइज देखो, जितनी बेस ही देना चाहता है उतनी दे रहा है। और जो बेस है ना भाई, वो इट इज क्वाइट टाइट इन नेचर। Beats, bro. हाँ देखो भाई, तो आई होप आपको रिव्यू भाई अच्छा लगा हो। इसका मैं एक डिटेल रिव्यू लेके आने वाला हूँ। फॉर नाउ भाई ये 800 रुपये का स्पीकर है, बहुत पोर्टेबल है, साउंड क्वालिटी इसकी काफ़ी अच्छी है, बैटरी बैकअप 4 घंटे का है, ओके ओके, कुछ बहुत खास नहीं है। टू बी रियली ऑनेस्ट, इसके जो राइवल्स हैं वो बहुत अच्छा बैटरी बैकअप दे जाते हैं, बट भाई साउंड की जब बात आती है तो भाई ये साउंड बहुत अच्छा करता है।
अभी के लिए मैं ज़्यादा नहीं बोलूँगा साउंड के बारे में, बट हाँ इतना कहूँगा भाई, अगर लो एंड की बात करोगे, बिकॉज बात ही है भाई कि मैंने इसको ना अभी एक कन्फाइंड एरिया में टेस्ट किया है। बहुत मेरी जो टेबल है छोटी सी यहाँ पे, तो यहाँ पे जब एक इनक्लोज्ड एरिया होता है तो वहाँ बेस ऑब्वियसली रिफ्लेक्ट ज़्यादा करती है। मैं इसको टेस्ट करूँगा थोड़ा सा ओपन में, रूम में जो खाली जगह होती है वहाँ इसको ओपन स्पेस में रख के, कि फिर कैसा आता है। लो एंड वहाँ थोड़ा मुझे लग रहा है कि वहाँ कम होगा, बिकॉज भाई बहुत छोटा स्पीकर है 2.5 वॉट का। इसके मिड्स काफ़ी अच्छे हैं भाई, क्लियर है, टोन्स काफ़ी अच्छी हैं एंड नेचुरल फील करते हैं। एंड एक बात अच्छी है कि मिड्स जो है इसके वो अपफ्रंट है, सामने है, और एक अच्छा कवर देते हैं रूम में। जो हाईस पार्ट है वो भी काफ़ी स्वीट स्पॉट पे है, डिसेंट है, डिटेल्स आती हैं इसमें। अभी के लिए भाई इतना ही बता पाऊंगा मैं, जो मैंने आपके साथ ही सुना है। बाकी थोड़ा सा मैं नहीं, थोड़ा और भी सुना था। तो भाई अभी के लिए इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा हो, एंड स्टे ट्यून भाई, एंड अगेन थैंक्स फॉर वॉचिंग।